स्वीटी, क्या हाल है तुम्हारे? सुना है 2022 खत्म हो रहा है और पूरे जंगल में नए साल यानी 2023 की खुशियों में जश्न की तैयारियां हो रही हैं और जंगल के तमाम जानवर खूब जोश व खरोश से तैयारियों में मसरूफ हैं। तुमने जश्न की तैयारी की है? जी जी हनी, मैं ठीक हूँ। तुम अपनी सुनाओ, तुम ठीक हो? और बिल्कुल 2022 के ख़त्म होने और 2023 के जश्न की तैयारियों में तमाम जंगल के जानवर खूब जोश व खरोश से मसरूफ़ हैं और मैंने भी तैयारी मुकम्मल की है।